हेलो, गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, हाउ आर यू? आई होप ऑल आर यू वेल। तो लेट मी स्टार्ट क्लास फिफ्थ सब्जेक्ट इंग्लिश, लेसन नंबर थर्ड। वी हैव डन द रीडिंग पार्ट ऑफ लेसन नंबर थर्ड। असी तीसरी पार्ट की जो पढ़ना भाग है वो कर चुके हैं। So now we will do the exercise part, means question answer part of this lesson. Okay, so let me start. What kind of skin does the grandmother has? कहते हैं कि जिहड़ी grandmother दादी जी की चमड़ी सी वो किस तरह की है। So दादी जी की चमड़ी किस तरह की है? द grandmother, grandmother, grandmother has wrinkled, wrinkled, wrinkled skin, wrinkled समझते हो? चुड़ियां वाली, मतलब जिदे अंदर वट पेंदे होन। wrinkled, wrinkled का मतलब ही वट पैना होंदा। तुसी देखिया बजुर्गों की जिहड़ी स्किन होंदी है किवें दी होंदी है? रिंकल, वट पैंदी है। वट डज द चाइल्ड सी इन द स्काई? जो बच्चा आसमान विच की देखता है? की देखता बच्चो? वो देखता एक मशीन है। उन्हूं इस तरह लगता कि वह पक्षी है और उहदे अखां है ही नहीं। सो वट डज द चाइल्ड सी इन द स्काई? आपां स्टार्ट करांगे द चाइल्ड। The child sees machines, machines, machines in the sky. A lessons तुसी पढ़िया, we have done in lesson, we read it. Who are alike? कहिंदा इक्को तरह दे कौन हन? कौन कौन हन? द ग्रैंड मदर एंड चाइल्ड, दोनों इक्को तरह के ही हैं, सुभाव उन्हां दा इक्को जिहा है। द ग्रैंड मदर एंड द चाइल्ड आर अलाइक, अलाइक हुंदा इक्को जिहे। द ग्रैंड मदर एंड द चाइल्ड आर अलाइक। Next one is, for how long do they want to stay together? ओ कदों तक इकट्ठे रहना चाहते सन? Forever, कदों तक? They want to stay together forever. They want to stay together forever, सदा ले। forever and evermore, सदा सदा ही। forever and evermore, वो की रहना चाहते सी? इकट्ठा। next one is, complete the following sentences. The given giants make dash moves. So he moves kar this is swift. S-W-I-F-T. Swift. Dash have no eyes. Kidi akha nahi si. Machines. M-A-C-H-I. N E S machines. The big word is compared to an, इधर नल कंपेयर किता जा सकता alien, A-L-I-E-N, alien. Next, fourth, the grandmother and the child think
ਕੀ ਸੋਚਦੇ ਸੀ ਅਲਾਈਕ ਇੱਕੋ ਜਿਹਾ ਥਿੰਕ ਅਲਾਈਕ ਦੇ ਡੈਸ਼ ਈਚ ਅਦਰ ਸਮਾਈਲ ਐਂਡ ਹੱਗ ਕੀ ਕਰਦੇ ਹੋ ਸਮਾਈਲ ਐਂਡ ਹੱਗ Next one, write rhymes word words from the poem. Poem de andaron rhyming words likhne hai. Rhyming words hunda bachcho jis tarah sky hai, is de naal da spy, shy. Theek hai. Agge hai skin. Ide naal da milda julda aaya si kin, k I n kin. Next one is eye. Ide naal milda julda aaya si shy. S-I-G-H So this is rhyming words So this is the given vocabulary categorize the food items you like to eat in your meal kende is di category de anusar divide karo food items the given in this box food items ditiyan ne ਤੁਸੀਂ ਕਿਹੜੀ ਕਿਹੜੀ ਆਈਟਮ ਕਿਸ ਕਿਸ ਟਾਈਮ ਖਾਂਦੇ ਉਹ ਬਣਾਉਂਦੇ ਠੀਕ ਹੈ ਬੱਚਿਓ ਸੋ ਦੇਖੋ ਹੁਣ ਇਸ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਤੁਸੀਂ ਕਿਹੜੀ ਕਿਹੜੀ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਹਰ ਇੱਕ ਦੀ ਅਲੱਗ ਅਲੱਗ ਹੋਊਗੀ ਕੋਈ ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਖਾਂਦਾ ਕੋਈ ਕਿਸ ਟਾਈਮ ਕਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਖਾਂਦਾ ਠੀਕ ਹੈ ਬੱਚਿਓ ਇਸ ਦੇ ਅੰਦਰ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀਆਂ ਵੀ ਨੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਆਪਾਂ ਖਾਂਦੇ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੋਵਾਂਗੇ ਤੁਸੀਂ ਨਹੀਂ ਖਾਂਦੇ ਹੋਵੋਗੇ ਠੀਕ ਹੈ ਸੋ ਚਲੋ ਆਪਾਂ ਸਟਾਰਟ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਦੇਖੋ ਇਸ ਦੇ ਅੰਦਰ ਜਿਹੜਾ ਬ੍ਰੈਡ ਹੈ ਉਹ ਸਵੇਰੇ ਖਾਧਾ ਜਾਂਦਾ ਬਟਰ ਸੈਂਡਵਿਚ ਜੂਸ ਫਰੂਟ ਟੀ ਠੀਕ ਹੈ ਸੋ ਪਹਿਲਾਂ ਇੱਥੇ ਬ੍ਰੇਕਫਾਸਟ ਵਾਲੀਆਂ ਲਿਖ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ ਆਪਾਂ ਬ੍ਰੈਡ ਬ੍ਰੈਡ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਬੀ ਆਰ ਈ ਏ ਡੀ ਬ੍ਰੈਡ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਹੈ ਬਟਰ ਫਿਰ ਹੈ ਉੱਥੇ ਸੈਂਡਵਿਚ ਐਸ ਏ ਐਨ ਡੀ ਸੈਂਡਵਿਚ ਡਬਲਿਊ ਆਈ ਸੀ ਐਚ ਸੈਂਡਵਿਚ ਜੂਸ ਜੇ ਯੂ ਆਈ ਸੀ ਈ ਜੂਸ ਐਂਡ ਵਨ ਮੋਰ ਯੂ ਵਿਲ ਰਾਈਟ ਹੇਅਰ ਟੀ ਟੀ ਵੀ ਮੋਰਨਿੰਗ ਟਾਈਮ ਆਪਾਂ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ ਬ੍ਰੇਕਫਾਸਟ ਹੁਣ ਆ ਗਿਆ ਬੱਚੋ ਲੰਚ ਲੰਚ ਚ ਚਪਾਤੀ ਸਭ ਤੋਂ ਉੱਚਾ ਚਪਾਤੀ ਸਮਝਦੇ ਹੋ ਰੋਟੀ ਸੀ ਐਚ ਏ ਪੀ ਏ ਟੀ ਆਈ ਚਪਾਤੀ ਨੈਕਸਟ ਵਨ ਇਜ਼ ਕੁਕਡ ਵੈਜੀਟੇਬਲ ਕੁਕਡ ਮਤਲਬ ਪੱਕੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਸਬਜ਼ੀਆਂ ਕੱਚੀ ਸਬਜ਼ੀ ਬਹੁਤ ਘੱਟ ਖਾਂਦੇ ਆਪਾਂ ਪੱਕੀ ਹੋਈ ਜ਼ਿਆਦਾ ਖਾਂਦੇ ਹਾਂ ਵੈਜੀਟੇਬਲਸ ਕੁਕਡ ਵੈਜੀ ਟੇਬਲਸ ਹੋਰ ਆਪਾਂ ਕੀ ਖਾ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਨਾਸ਼ਤੇ 'ਚ ਰਾਈਸ ਲੰਚ 'ਚ ਸੋਰੀ ਸੈਲਡ ਖਾਂਦੇ ਹਾਂ ਆਪਾਂ ਸਲਾਦ ਵੀ ਖਾਂਦੇ ਹਾਂ ਐਸ ਏ ਐਲ ਏ ਡੀ ਸੈਲਡ ਠੀਕ ਹੈ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਡਿਨਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਵੀ ਬੱਚੋ ਆਪਾਂ ਇਹੀ ਚਪਾਤੀ ਵੈਜੀਟੇਬਲ ਰਾਈਸ ਸੈਲਡ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕਰਡ ਕਰਡ ਆਪਾਂ ਦੁਪਹਿਰੇ ਖਾ ਸਕਦੇ ਰਾਤ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਖਾਧਾ ਜਾਂਦਾ ਸੈਲਡ ਐਂਡ ਲਾਸਟ ਵਨ ਇਜ਼ ਵਿਲ ਰਾਈਟ ਕਰਡ ਸੀ ਯੂ ਆਰ ਡੀ ਕਰਡ ਦਹੀਂ ਇੱਥੇ ਸੇਮ ਲਿਖ ਦੋਗੇ ਚਪਾਤੀ ਕੁਕਡ ਵੈਜੀਟੇਬਲ ਰਾਈਸ ਸੈਲਡ ਸੇਮ ਟੂ ਸੇਮ ਆਪਾਂ ਰਾਤ ਨੂੰ ਵੀ ਖਾ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਕਿਉਂਕਿ ਕਈ ਆਈਟਮਸ ਐਵੇਂ ਦੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਬੱਚਿਓ ਜੋ ਆਪਾਂ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਟੀ ਹੈ ਟੀ ਲੰਚ ਟਾਈਮ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਵੀ ਟੀ ਲਈ ਜਾ ਸਕਦੀ ਹੈ ਮਿਲਕ ਆਇਆ ਸੀ ਇੱਥੇ ਤੁਸੀਂ ਮਿਲਕ ਲਿਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਇੱਕ ਐਕਸਟਰਾ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਆਪਾਂ ਰਾਤ ਨੂੰ ਪੀਂਦੇ ਹਾਂ ਠੀਕ ਹੈ ਤਾਂ ਦਿਸ ਇਜ਼ ਯੂਅਰ ਫੂਡ ਆਈਟਮਸ ਨੈਕਸਟ ਵਨ ਇਜ਼ ਕੰਪਾਊਂਡ ਵਰਡਸ ਇਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਦੋ ਤਿੰਨ ਕੰਪਾਊਂਡ ਕਰਕੇ ਦੱਸ ਦਿੰਦਾ ਬਾਕੀ ਤੁਸੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇਖੋ ਬੁੱਕ ਨੂੰ ਵਾਰਮ ਨਾਲ ਕੀਤਾ ਬੁੱਕ ਵਾਰਮ ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਬਾਸਕਿਟ ਨੂੰ ਬਾਲ ਨਾਲ ਕਰਾਂਗੇ ਤਾਂ ਕੀ ਬਣ ਜੂਗਾ ਬਾਸਕਿਟ ਬਾਲ
बास्केट बा कंपाउंड करता पा इकट्ठा करता टूथ पेस्ट टूथ नू पेस्ट नाल करांगे की बन जूगा टूथ पेस्ट नेक्स्ट वन इज की कीबोर्ड हुंदा बच्चों कंप्यूटर का भी हुंदा कीबोर्ड बी ओ ए आर डी कीबोर्ड नेक्स्ट वन वॉश रूम हुंदा बच्चों वॉशरूम जिन्हों तुसी स्नान घर भी कह दिंदे हो दैट इज वॉशरूम ऑल्सो उस तो बाद है वॉशरूम ओवरकोट हुंदा जिहड़ा बरसात च बच्चे पाउंदे उपर दी ओवरकोट उहनूं ओवरकोट कहिंदे आ सर्दी च भी उपर दी पाया जा सकदा उहनूं भी कहिंदे फुल मून फुल की हो सकदा मून फुल मून इकट्ठा नहीं आऊगा इह फुल मून पूरा चंद्रमा और नैक्सट रह गया हैड हैड बॉय हुंदा हैड बॉय बच्चों जो आप हाउस बनाने उस दे अंदर स्कूल दे अंदर एक हैड बॉय बनाया जाता एक हैड गर्ल भी बनाई जाती है सो दिस इज़ कंपाउंड है मैं इन्हों कंपाउंड करके करया तुसी लर्न करना इस यू मस्ट लर्न इट एंड होमोफोन्स पार्ट सी टू और मोर वर्ड्स हैविंग द सेम पंक्चुएशंस हुंदी सॉरी प्रोनाउंसिएशंस टू और मोर वर्ड्स दो या दो तो ज़्यादा वर्ड्स कहिंदे हुंदे है द सेम प्रोनाउंसिएशंस इक्को जिही बोली उन्हां नूं बोलण च इक्को जिहा हुंदा बट डिफरेंट मीनिंग्स ऑफ स्पैलिंग और बोथ उन्हां दोनों की कहिंदे डिफरेंट स्पैलिंग जिहड़ी आ वो की हुंदी है अड्डो अड्ड हुंदी सो आपां देखदे हां हुण की है जो पहला है देखो सन सन का मतलब पुत्र दूसरा सन की है सूरज ठीक है बच्चों उस तो बाद आता है ये मैं तुहानू राइट ही कर दिना इत्थे सन सन दे पंजाबी दे अंदर मैं तुहानू इहदी सन सन हुंदा पुत्तर पुत्तर ठीक है जी इसनू थोड़ा जिहा छोटा कर दिंदे आ नहीं तां पूरा नहीं आउणा पुत्तर इधर भी सन है एस ओ एन सन सन मैंने पुत्र दूसरी साइड फिर आ गया एस यू एन सन हुण ये सन की है सूरज ये सन की है बच्चों सूरज बिल्कुल ठीक अगे आ गया सी एस ई ए सी सी हुंदा बच्चों समुंदर की हुंदा समुंदर समुंदर दूजा फिर सी आ गया ये सी हुंदा वेखना या देखना तुसी कह सकदे हो उस तो बाद आ गया एस ए आई एल सेल ये सेल हुंदा किश्ती चलाउण वाला जिन्नू आपां मलाह कहिंदे मलाह सेल इधर वाला सेल हुंदा वेचना फिर आ गया बच्चों सैल एक सैल हुंदा है जेल दी कोई कोठड़ी ये जेल दे अंदर ही हुंदी है जेल दी कोठड़ी जिस दे अंदर कैदी नूं रख्या जांदा है दूसरा सैल है वेचना
सॉरी ऊपर वाला जिहड़ा सेल सी बच्चे उहदा मतलब है विक्री, सेल का मतलब होंदा विक्री जिहड़ी सेल लगदी है। तो जिहड़ा थल्ले सेल एस ई डबल एल सेल है उहदा मतलब होंदा है वेचण। अगे बच्चो एफ ओ यू आर फोर, तुहानू पता है एफ ओ यू आर फोर का मतलब चार, और एफ ओ आर ई वी फोर होंदा है इहदा मतलब होंदा अगे वाले, जिस तरह किसी के पैर है जानवर के घोड़े के अगर फोर लैग्स कहोंगे अगे वाली लत्तां अगे वाले, ठीक है जी। टू का मतलब दो, तो इस टू का मतलब दे वल, अगला है वीक। वीक होंदा बच्चो डबल्यू डबल ई के वीक हफ्ता होंदा, एक वीक होंदा कमजोर वो होंदा डबल्यू ई ए के कमजोर, एच ई ए आर हीयर हीयर होंदा सुनना सुनना, एक हीयर होंदा इत्थे। नेक्स्ट है इन, इन मतलब होंदा विच, अगे फिर इन आई डबल एन इन, इन होंदा सराम, अगे आ गया हील एच डबल ई एल हील, हील होंदी है अड्डी। अगे आ गया फिर एच ई ए डबल एल हील, हुण ए हील होंदा तंदरुस्त होना, किसी चीज़ तो ठीक हो जाना बीमारी तो, ठीक है बच्चों वो होंदा तंदरुस्त हो जाना। तंदरुस्त होना। नेक्स्ट है बीन, बी डबल ई एन बीन, ये बीन है होया, कोई काम जिवें आप कह दें वह काम होया। एक है बी ई ए एन बीन, ये होंगी है फली, फली देखी जिस तरह कोई फलदार बूटे नूं या किसी नूं फली लगी होंगी है उहदा मतलब भी की होंदा है बीन। अगे है आवर एच ओ यू आर आवर, यह होंदा घंटा। एक आवर यह होंदा साडा। सो ये बच्चों आपां जो करिया इतों तक पार्ट होमोफोन का एक पार्ट कर लिया, तुसी इस नूं लर्न करना, इसका दूसरा पार्ट तो इस एक्सरसाइज का रिंदा जिहड़ा वर्क है जिसनों आप ग्रामर पार्ट कह सकते हैं वो आप इस तो बात करांगे। इतों तक तुसी इस नूं करना, नहीं तो वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो जूगी, तुहानू देखण च भी परेशानी आऊगी। सो तुसी इसका किया होया काम आपकी बुक के उपर और आपकी नोटबुक के उपर जरूर करना है। थैंक यू, धन्यवाद, अगले पार्ट नाल फिर मिलेंगे।